हेलो दोस्तों, आज हम आपको बताते हैं कि आप देसी मुर्गा पाल के कितना कमा सकते हो। सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि आप यदि देसी मुर्गे का बिजनेस करना चाहते हो, फार्म खोलना चाहते हो, तो सबसे ज़रूरी बात यह है कि कम से कम खोलो। शुरुआत में बहुत सारे किसान क्या करते हैं, बड़ी मात्रा में ले आते हैं और फिर एक बार घाटा लगते ही वापस बंद कर देते हैं, क्योंकि रिकवर हो नहीं पाता है। और जब एक बार घाटा लग गया तो बाद में रिकवरी होना बहुत मुश्किल है। तो आप 100-200 मुर्गियों से स्टार्ट करो। 100-200 मुर्गियों से आप 700-800 रुपये पर डे के आराम से कमा सकते हो, और उससे आपको जानकारी मिल जाएगी। अधिक जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।